रहीम, अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे मेंबर्स मैं हूं वलीद रज़ा और आपको वेलकम करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल अलीफ किचन में जी तो मेरे प्यारे प्यारे मेंबर्स आज हम लोग अलिफ किचन में बनाने जा रहे हैं बच्चों और बड़ों की बहुत ही पसंदीदा चिकन टिक्का मैक्रोनी इसको बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है बहुत ही ज्यादा मज़े की बनती है जो भी खाएगा आपसे इसकी रेसिपी पूछे बिना नहीं जाएगा आइए चलते हैं और जल्दी से चिकन टिक्का मैकरोनी बनाना शुरू करते हैं तो चिकन टिक्का मैकरोनी बनाने के लिए सबसे पहले हमने मैकरोनी को बॉयल कर लेना है और इसके लिए मैंने एक पैन में पानी को उबाल लिया है पानी में अच्छा सा उबाल आ चुका है और यहाँ पे अभी हम इसमें शामिल कर देंगे दो पैकेट या 800 ग्राम मैकरोनी तो ये मैंने ट्यूबलेर मैकरोनी ली है आप कोई सी भी मैकरोनी कोई सी भी शेप जो है वो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं और तीन खाने के चम्मच हम इसमें कुकिंग ऑयल शामिल कर देंगे ताकि अच्छे से बॉईल हो जाएगी तो वो आपस में जुड़ेगी नहीं बिल्कुल अलग अलग रहेगी और अभी यहाँ पे हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसको कवर करेंगे और कवर करके हमने इसको आठ से दस मिनट के लिए मीडियम लो फ्लेम पे कवर करके कुक कर लेना है अगर आपने खुला पानी इस्तेमाल करना है तो फिर आप इसको मीडियम फ्लेम पे भी बॉयल कर सकते हैं तो मिलते हैं फिर आपसे आठ से दस मिनट के बाद जी तो मेरे प्यारे प्यारे मेंबर्स, ये देखिए यहाँ पे हमारी मेकरोनी अच्छे से बॉयल हो चुकी है आठ मिनट लगे हैं इसको बॉयल होने में इसको ओवर कुक या ओवर बॉयल मत कीजिएगा वरना आपकी मैक्रोनी जो है वो खराब हो जाएगी अभी हम इसको निकालेंगे एक छलनी में और इसके ऊपर नॉर्मल जो टैप वाटर होता है वो डाल देना है ताकि इसका जो कुकिंग प्रोसेस है वो रुक जाए तो ये देखे यहाँ पे हमने मेकरोनी को उबाल के और इसके ऊपर ठंडा पानी नॉर्मल टैप वाटर डाल के इसको रख लिया है देखे कितनी खिली खिली सी हमारी मेक्रोनी बॉयल हुई है तो अभी इसको करते हैं साइड पे तो यहाँ पे अभी हम एक पैन लेंगे और पैन में शामिल कर देंगे आधा कप के जितना कुकिंग ऑयल और एक खाने का चम्मच बारीक चौप किया हुआ लहसन शामिल करेंगे इसमें लहसुन का पेस्ट मत शामिल कीजिएगा आपने लहसुन को बिल्कुल बारीक चॉप करके ही शामिल करना है तो यहाँ पे लहसन डालकर हमने इसको मीडियम लो फ्लेम पे एक से डेढ़ मिनट के लिए अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है कि लहसुन का जो कच्चा पानी है वो खत्म हो जाए और लहसुन का एक खूबसूरत सा प्यारा सा अरोमा आना शुरू हो जाए तो जब तक हम यहाँ पे लहसुन को फ्राई कर रहे हैं आपको बताई देते हैं कि अगर आपने अभी तक हमारा YouTube चैनल अलीफ किचन सब्सक्राइब नहीं किया तो लहसुन को भी फ्राई करते रहिए और साथ ही साथ हमारे YouTube चैनल अलिफ किचन को भी सब्सक्राइब करके अपना बना लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि हमारी जितनी भी लेटेस्ट रेसिपीज हैं वो सबसे पहले आपको देखने को मिले और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है बेल आइकन को प्रेस कर लिया है तो आप वीडियो को मुसलसल देखते रहिए और यहाँ पे लहसुन को हमने बिल्कुल हल्का ब्राउन कर लिया है अभी हम इसमें शामिल कर देंगे एक किलो चिकन का कीमा तो मैंने यहाँ पे चिकन का कीमा लिया है आप चिकन को छोटे क्यूब्स में कट करके उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं या आप बीफ का कीमा भी इसमें शामिल कर सकते हैं और यहाँ पे चिकन का कीमा शामिल करके हमने मीडियम फ्लेम पे चिकन को पांच मिनट के लिए फ्राई कर लेना है कि चिकन का जो कच्चापन है वो खत्म हो जाए चिकन का कलर चेंज हो जाए और इसका जो पानी है वो खुश्क हो जाए तो मिलते हैं फिर आपसे पांच मिनट के बाद तो ये देखिये जी यहाँ पे हमारा जो चिकन का कीमा है वो कुक हो चुका है इसका कलर भी चेंज हो चुका है और अभी हम इसमें शामिल कर देंगे एक अदद बड़ी प्याज को क्यूब कट करके शामिल करेंगे आपकी अपनी मर्जी है आप जो सी कटिंग करना चाहें वो कटिंग कर सकते हैं लेकिन मुझे पर्सनली क्यूब कटिंग पसंद है तो इसलिए मैंने इसको क्यूब कट करके कर शामिल किया है और यहाँ पे प्याज शामिल करके हमने इसको दो मिनट के लिए कुक कर लेना है ताकि प्याज हमारा थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए जी तो मेरे प्यारे प्यारे मेंबर्स यहाँ पे हमने चिकन को और प्याज को दो मिनट के लिए कुक कर लिया है अभी हम फ्लेम को कर देंगे मीडियम टू लो और इसमें स्पाइसेस शामिल करेंगे और मैं इसमें शामिल करूंगा तीन खाने के चम्मच चिकन टिक्का मसाला किसी भी अच्छे ब्रांड का ले लीजिएगा और क्योंकि हम चिकन टिक्का मैक्रोनी बना रहे हैं तो इसलिए हम इसमें चिकन टिक्का मसाले का ही इस्तेमाल करेंगे एक चाय के चम्मच के जितना नमक शामिल करेंगे क्योंकि ऑलरेडी चिकन टिक्का मसाला में भी नमक शामिल होता है इसलिए हमने नमक को बिल्कुल एहतियात के साथ शामिल करना है एक खाने का चम्मच चिली सॉस शामिल करेंगे तीन खाने के चम्मच सफेद सिरका शामिल करेंगे और यहाँ पे हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और मिक्स करके हमने इसको से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे कुक कर लेना है तो एक बात मैं आपको बताता चलूं अगर आपने इसको ज्यादा स्पाइसी करना है या आप ज्यादा स्पाइसी पसंद करते हैं तो आप इसमें दो चाय के चम्मच के जितनी या एक खाने के चम्मच के जितनी कुटी हुई लाल मिर्च का इस्तेमाल भी कर सकते हैं जी तो मेरे प्यारे प्यारे मेंबर्स ये देखिए यहाँ पे हमने मसाला जात शामिल करके चिकन के कीमे को अच्छी तरह से तीन मिनट के लिए कुक कर लिया है अभी हम इसमें शामिल करेंगे एक कप के जितनी क्यूब कट की हुई शिमला मिर्च और शिमला मिर्च शामिल करके हम इसको मिक्स करेंगे और साथ ही साथ आपको बताते चलेंगे कि आप अपनी मर्जी की कोई सी सब्जी कोई सी वेजिटेबल भी इसमें शामिल कर सकते हैं मटर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं स्वीट कॉर्न का इस्तेमाल भी कर सकते हैं या गाजर का इस्तेमाल भी किया जा सकता है और यहाँ पे मिक्स करके हमने दो मिनट के लिए इसको कुक कर लेना है तो मिलते हैं फिर आपसे दो मिनट के बाद चिकन के कीमे को वेजिटेबल्स डाल के दो मिनट के लिए कुक कर लिया अभी हम इसमें शामिल करेंगे एक कप के जितनी बंद गोभी इसको बारीक बारीक काट लीजिएगा या कटर की मदद से आप इसको श्रेड कर लेना है तो एक बात याद रखिएगा कभी भी एकदम आपने इसमें वेजिटेबल्स शामिल नहीं कर देनी क्योंकि कुछ वेजिटेबल्स का जो कुकिंग टाइम है वो थोड़ा होता है प्याज का ज्यादा होता है और उससे कम शिमला मिर्च का होता है इसलिए मैंने स्टेप बाय स्टेप इसमें वेजिटेबल्स शामिल की हैं और यहाँ पे बंद गोभी शामिल करके हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है और अभी हम इसमें शामिल कर देंगे बॉयल की हुई मेकरोनी जिसको हमने उबाल के रख लिया था और दो कप के जितनी हम इसमें टोमेटो केचप शामिल करेंगे और टोमेटो केचप शामिल करके हमने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है तो ये देखिए जी यहाँ पे हमारी चिकन टिक्का मेकरोनी बंद के बिल्कुल रेडी है अभी हम इसकी फ्लेम करते हैं बंद और इसको डिश आउट कर लेते हैं तो ये देखिए जी यहाँ पे हमने अब चिकन दिक्का मेकरोनी को डिश आउट करना है और ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कितनी जबरदस्त हमारी चिकन दिक्का मेकरोनी बन के तैयार हुई है तो जब भी आपके घर में कोई इवेंट हो कोई बच्चों का फंक्शन हो बच्चों की पार्टी हो बर्थडे पार्टी हो तो आप उसके लिए इसको बनाएं बिल्ली में जो भी गेस्ट खाएंगे वो आपसे इसकी रेसिपी पूछे बिना नहीं रहेंगे तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी आज की ये चिकन टिक्का मेकरोनी की रेसिपी यकीन पसंद आई होगी अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है इसको लाइक कीजिएगा कमेंट कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर करना मत भूलिएगा तो इसके साथ ही अलिफ किचन से वलीद रजा को इजाज़त दीजिए अल्लाह हाफिज़